दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस वीडियो में। दोस्तों अगर घुटनों में गैप आपके बढ़ने लग गया है, घुटनों की ग्रीस या चिकनाहट खत्म हो गई है, घुटनों में दर्द होता है, इन सभी कारणों को दूर करने के लिए इस वीडियो में हम आपको एक औषधि बताने वाले हैं। दोस्तों ये प्रयोग अगर आप करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको इस प्रयोग के दौरान कुछ चीजों का पालन करना होगा, फिर ही ये प्रयोग बिल्कुल सही होगा। अगर आपका वजन बढ़ गया है तो आप उसे कंट्रोल करें। दाल, दूध, चाय, कॉफी, कोल्ड ड्रिंक्स, फास्ट फूड या तली हुई चीजें आपको बंद करनी होगी। अगर आपका खड़े रहने का काम है तो लगभग 10 दिन तक आपको वो काम नहीं करना होगा। पानी कभी भी खड़े होकर आपको नहीं पीना है। पहले घुटने के बल पालती मारकर बैठ जाएं, उसके बाद आप पानी पिएं, वो भी गुट गुट कर। गेहूं की रोटी आपको बंद करनी होगी। जो बजेड़ जिसमें गेहूं जो चना मिश्रित होता है उसकी रोटी आपको खानी होगी। ये समस्याएं अधिकतर दोस्तों बुढ़ापे में आती थी, मगर अभी ये ऊपर जो कारण बताए गए हैं, जिनमें वजन बढ़ जाना, खड़े होकर काम करना, पानी खड़े होकर पीना, इसके कारण ये किसी भी उम्र में हो सकती है। तो चलिए जान लेते हैं इसका हम क्या उपाय कर सकते हैं। दोस्तों इसमें हम आपको 2 उपाय बताने वाले हैं। पहला उपाय 10 दिन तक करना है, दूसरा उपाय अगले 10 दिन तक करना है। तो पहला उपाय हम जान लेते हैं। आप क्या करें, सहजन का वृक्ष अक्सर आपको मिल जाता है, इस वृक्ष की आपको छाल लेनी है। सहजन की छाल आपको लेनी है 10 ग्राम अर्थात 2 छोटे चम्मच। अब इसको 2 गिलास पानी में 1/4 रहने तक धीमी आंच पर आप इसे पकाएं। फिर इसको उतारकर अच्छे से इस पाउडर को पानी में निचोड़कर फिर इसको छान लें। अब इसको आपको घुट घुट कर पालती मारकर पीना है। यह आपको एक दिन में कम से कम 3 से 5 बार करना है। दोस्तों ये प्रयोग जब आप करते हैं 10 दिन, तो उसी दौरान दिन में आपको 1 काढ़ा और पीना है, वो 2 बार आपको पीना है। ये काढ़ा है दोस्तों हार श्रृंगार का, जिसको पारिजात भी कहते हैं। पारिजात के 11 पत्ते लेकर 2 गिलास पानी में आप गर्म करें, फिर आधा गिलास रहने के बाद इसको पिए। और इसको सहजन वाला जो काढ़ा है उसके पीने के 1 घंटे बाद पीना है, 1 से 1.5 घंटे बाद पीना है। इन दोनों काढ़ों को पीने के बाद 1 घंटे तक कुछ भी खाना पीना नहीं है। उसके बाद अगले 10 दिन आपको ये दूसरा नंबर उपाय करना है। दोस्तों सल्लकी एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है, जिसमें बोसोवेलिक एसिड नामक सूजन को कम करने वाला ट्राइडपेनोइड शामिल है। बेसोवेलिक एसिड ऑस्टियोआर्थराइटिस, रूमेटिड और अर्थराइटिस और पीठ दर्द के लिए बहुत प्रभावी होता है। आप क्या करें, सबसे पहले इस पेड़ की छाल को 10 ग्राम 2 गिलास पानी में गर्म करें और 1/4 रहने पर इसको पीना है। ऐसा दिन में 3 से 5 बार करना है। अगर ये स्थिति आपको ज्यादा कठिन लगे तो इस काढ़े में 1 ग्राम लोबान गोंद, जो कि एक पेड़ की गोंद होती है, उसे डाल सकते हैं। तो दोस्तों ये प्रयोग अगर आप करते हैं तो आपकी ये जो घुटनों की समस्या है वो खत्म हो जाएगी। इसके साथ ही आप रात को बादाम, मुनक्का, अखरोट इत्यादि खा सकते हैं। ये आप क्या करें, रात को भिगो के रख दें, सवेरे नाश्ते से पहले खाएं। इसके साथ आप गर्म दूध भी पी सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।